तो यहाँ पे मेरे पास एवररेडी का इलेक्ट्रिक इमर्शन वाटर हीटर जो कि आता है 2 साल की वारंटी के साथ। लेकिन यहाँ पे आज की इस वीडियो में वारंटी मेन चीज नहीं है, आज की इस वीडियो में मेन चीज है सुरक्षा। तो मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले ये देखो इसके बॉक्स में क्या लिखा हुआ है। यहाँ पे इसका मॉडल नंबर, 2 साल की वारंटी, कॉपर ट्यूब और इसका पावर लिखा हुआ है। लेकिन यहाँ पे एक चीज और लिखी हुई है, वाटर प्रूफ। तो इसके वाटर प्रूफ होने का कोई फायदा मिले या ना मिले, लेकिन एक फायदा जरूर मिलना चाहिए कि ये वाटर हीटर किसी भी सिचुएशन में हमें करंट नहीं मारना चाहिए, हमें नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। या फिर बोलो अगर हम लोग इसको खरीदने के लिए 100-200 रुपए ज्यादा चुका रहे हैं तो क्या ये हमें उन दूसरे नॉर्मल वाटर हीटर की तुलना में ज्यादा सुरक्षा दे पाएगा या नहीं। तो इस वीडियो में हम लोग बस यही चेक करने वाले हैं कि क्या एक वाटर प्रूफ वाटर हीटर किसी नॉर्मल वाटर हीटर की तुलना में ज्यादा सुरक्षित होता है या नहीं। और ये चेक करने के लिए मुझे आज खुद करंट से खेलना पड़ेगा, तो इस बात के लिए एक लाइक तो अभी से बनता है। तो मैं आपको दिखाता हूँ एक बेहद ही कॉमन डिजाइन का इमर्शन वाटर हीटर जो कि कुछ ऐसा होता है। इसमें पेच होते हैं और बीच में हल्का सा गैप होता है, ज्वाइंट होता है, जहाँ से इसके अंदर पानी जा सकता है और जाता भी है भाप के रूप में या फिर इसके डूब जाने पर। मैं आपको इसको ओपन करके दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पे किस तरीके से बिजली के वायर आए हैं और इमर्शन वाटर हीटर की रॉड में कनेक्ट किए गए हैं। तो जब भी पानी इसके अंदर आता है या फिर किसी भी तरीके से भाप आती है और यहाँ पे गीला हो जाता है तो हल्का फुल्का खतरा होता है कि करंट पानी की बाल्टी में आ जाए और हो सकता है आपके छूने पर आपको एक करंट का झटका भी लग जाए। धीमा भी हो सकता है, तेज भी हो सकता है, तो थोड़ा बहुत खतरा तो है ही। अभी मैं आपको दिखाता हूँ एक और सस्ता वाला इमर्शन वाटर हीटर। ये करीब 300-400 का आता है, इससे भी सस्ता होता है। और यहाँ पे भी आप लोग देख सकते हैं कई सारे गैप हैं जिससे कि पानी इसके अंदर जा सकता है और हो सकता है कि आपको करंट लग जाए, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि लगे भी। और मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखो अपना ये एवररेडी वाला, ये किस तरीके से अंदर से सील किया गया है। जो हिस्सा बाकी के वाटर हीटर्स में खुला था वही चीज़ इसमें सील कर दिया गया है और इसे वाटर प्रूफ बना दिया गया है। लेकिन वाटर प्रूफ होने का ये भी मतलब नहीं कि वाटर हीटर एकदम सेफ है, कभी आपको करंट मारेगा ही नहीं। हो सकता है पुराने होने पर मारे या फिर हो सकता है आपको डिफेक्टिव पीस मिल जाए और आपको करंट मारे। तो चलिए इसे चेक करके देख ही लेते हैं कि कितना सेफ है और क्या ये मुझे करंट मारेगा या नहीं, वो भी अलग अलग सिचुएशन में, जैसे कि नंगे पैर खड़े होने पर और चप्पल पहन के खड़े होने पर, प्लास्टिक की बाल्टी में और स्टील की बाल्टी में। तो सबसे पहले ये देखो प्लास्टिक की बाल्टी में पानी गर्म हो रहा है और इसमें ये हल्का सा करंट अभी भी है। तो आप लोग कमेंट में बताना कि ये करंट क्यों है और इसे क्या कहते हैं। तो देखते हैं प्रैक्टिकल करके। इसमें करंट हल्का सा है और होगा भी। तो प्लास्टिक की बाल्टी में सबसे पहले चप्पल पहन के, ठीक है, तो मैंने हाथ डाला तो मुझे कोई भी शॉक नहीं लग रहा है। अभी नंगे पैर, एक पैर जमीन पे है और ये देखो अभी भी मुझे कोई भी करंट नहीं लग रहा है। हालांकि हल्का करंट हमेशा जरूर होता है लेकिन मुझे नहीं लग रहा है, ठीक है। तो ये हो गया पहली शिफ्ट में। अभी दूसरा चेक करते हैं। यहाँ पे मेरे पास स्टील की बाल्टी भी आ गई है। तो दूसरी शिफ्ट में हम लोग स्टील की बाल्टी में चेक करेंगे चप्पल पहन के और चप्पल उतार के, ठीक है। तो सबसे पहले चप्पल पहन के स्टील की बाल्टी में हमारा पानी गर्म हो रहा है। तो सबसे पहले टेस्टर लगा के चेक कर लेते हैं। तो प्लास्टिक वाले में हम लोगों को थोड़ा सा करंट शो हुआ था, अब स्टील वाले में तो वो भी नहीं शो हो रहा है। शायद ये स्टील की बाल्टी के थ्रू जमीन में ग्राउंड हुआ जा रहा है, यानी कि जमीन से पास हुआ जा रहा है। तो शायद स्टील की बाल्टी का थोड़ा सा बेनिफिट मिलेगा। तो मैं आपको चप्पल पहन के दिखा देता हूँ। और तो अभी कोई करंट मुझे नहीं लग रहा है। अब चप्पल उतार के तो ये देखो चप्पल उतारने के बाद भी मुझे कोई करंट नहीं लग रहा है। लेकिन आप लोग बिल्कुल भी घर पे ट्राई मत करना, हमेशा मान के चलना कि ये करंट मारेगा, ठीक है। तो अब बारी है इसे पूरी तरीके से डुबो के चेक करने की। जी हाँ, अब ये पानी में डूब गया है, इतना ही डूब पाया, लेकिन
काफी कुछ डूब गया इसका नीचे का हिस्सा। तो अगर कोई नॉर्मल वाला होता तो पक्का अब तक पानी में करंट आ गया होता, क्योंकि उसके जो वायर्स हैं वो पानी में टच हो गए होते, तो शायद ज्यादा खतरा होता करंट मारने का। तो यहाँ पे अभी तो मुझे कोई भी करंट नहीं दिख रहा है, आप लोग भी देख लीजिए, लेकिन फिर भी खराब होने पर करंट आ सकता है। तो अभी बिल्कुल नया है तो शायद इसी वजह से एकदम सही चल रहा है। तो रॉड पानी में डूबा है और मैं आपको छू के दिखाता हूँ। तो अभी भी इसने कोई करंट नहीं मारा। अब चप्पल उतार के ये देखो, अभी भी कोई भी करंट नहीं लग रहा है मुझे। तो मैं तो बच गया। आप लोग बिल्कुल भी ट्राई मत करना, ठीक है। अभी प्लास्टिक की बाल्टी में डुबा दिया मैंने इसे, और टेस्टर में आप लोग देख सकते हैं, ये देखो इसमें हल्का सा करंट दिख रहा है। तो प्लास्टिक में होने की वजह से शायद ये ग्राउंड नहीं हो पा रहा है। हाँ, अभी मुझे काफी डर लग रहा है। प्लास्टिक की बाल्टी में मैं हाथ डाल के चेक करने वाला हूँ। तो देखते हैं, सबसे पहले चप्पल को पहन के। तो इसने कोई भी करंट मुझे नहीं मारा। और अब चप्पल उतार के, तो देख लो, वाटर हीटर के पूरा पानी में डूबा होने पर भी मुझे करंट नहीं लगा। लेकिन अगर आप लोग कहो कि जो सस्ते वाले वाटर हीटर्स होते हैं उनको भी पानी में डुबा के चेक करके दिखाओ, तो भाई मैं तो नहीं करने वाला हूँ, क्योंकि मुझे तो पता है भले ही वो करंट ना मारे, क्योंकि करंट जमीन में ग्राउंड हो सकता है, लेकिन फिर भी वायर तो भीगा हुआ है, वायर तो पानी में डूबा हुआ है, जिसमें कि आ रही है घर की 240 वोल्ट की सप्लाई। तो मैं उनके साथ कोई भी रिस्क नहीं लेने वाला हूँ। तो इस वीडियो से हमने देखा कि जो हमारा वाटर प्रूफ एवररेडी का इमर्शन रॉड था, उसने मुझे डूबे होने पर भी करंट नहीं मारा। तो शायद ये थोड़ा सेफ है, लेकिन मैं ये नहीं करने वाला हूँ कि ये बिल्कुल सेफ है, आपको कभी भी करंट नहीं मारेगा। भाई क्या पता बिजली की सामान कब मार दे। और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, एवररेडी वालों ने वीडियो को स्पॉन्सर किसी भी तरीके से नहीं किया है, मैंने बस जानकारी के लिए वीडियो बनाया है। और बाई चांस अगर आपको ये रॉड पसंद आई हो तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में जाके खरीद सकते हैं। थोड़ी महंगी है लेकिन मेरे हिसाब से सेफ है। बाकी का अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन भी प्रेस कर देना ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। और हाँ, इमर्शन रॉड को हमेशा ऐसे यूज करना कि मानो वो आपको करंट मारने ही वाली है, अरे बस मार ही देगी।